अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू निशीज़ किचन। आज मैं बनाने जा रही हूँ अंडा भुर्जी। ये बहुत ही इजी और क्विकली तैयार हो जाती है। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 2 बड़े आलू। इसे छिलकर धो लिया है और छोटे छोटे टुकड़ों को मैं क्यूब की शक्ल में काट लिया है। 3 अंडे, 1 बड़ा प्याज जिसे मैंने फाइनली चॉप कर लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया, इसे धोकर फाइनली चॉप कर लिया है, 1 बड़ा टमाटर, इसे भी मैंने फाइनली चॉप कर लिया है, 2 पीस हरी मिर्च, इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। थोड़ा सा तेल चाहिए हमें। मसालों में हमें चाहिए ज़ीरा, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर, नमक और कलौंजी जिसे हम मंगरेला भी कहते हैं। ये हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसे डालने से इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है और स्मेल भी बहुत अच्छी आती है। सबसे पहले हम अंडा को अच्छे से फेंट लेंगे। ये हमारा अंडा अच्छे से पिटा चुका है। सबसे पहले मैं इसमें ऑयल डालूंगी। मैंने यहाँ पे 1 कप ऑयल यूज़ किया है। ऑयल को थोड़े गर्म होने दूंगी। जैसा कि आप देख रहे हैं ऑयल गर्म हो चुकी है। अब मैं इसमें 1 टेबल स्पून ज़ीरा डालूंगी, 1/4 छोटी चम्मच से भी कम कलौंजी। अब मैं इसमें प्याज ऐड कर दूंगी। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेना है। जैसा कि आप देख रहे हैं प्याज का कलर हल्का चेंज हो चुका है और ये थोड़ा सॉफ्ट भी हो गया है। अब मैं इसमें आलू ऐड करूंगी। आलू को हमें धीमी आंच में पका लेना है। यहाँ पे मैं 1 चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। नमक डालने से ये थोड़ा जल्दी पक जाएगा। आलू हमारी गल चुकी है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी टमाटर, ये हरी मिर्च जो मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था, अब मैं इसमें मसाला ऐड करूंगी। हल्दी 1 छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर 1 छोटी चम्मच, काली मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, मुझे इसे धीमी आंच में पकाना है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूंगी, 2-3 टेबल स्पून। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, कितनी अच्छे से रंग उभर के आई है। अभी हमें इसे और थोड़ी देर पकाना है। तेल मसालों से अलग हो चुका है।
अब मैं इसमें हरा धनिया डालूंगी। ये हमारा सालन पक के रेडी है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी एग। हमें धीमी आंच में एग को पकाना है ताकि ये अच्छी तरह मसालों में मिक्स हो जाए। ये बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है। आई होप कि आपको ये रेसिपी जरूर पसंद आएगी। यहाँ पे हम गैस के फ्लेम को थोड़ा हाई करेंगे। अंडे को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। सालन से तेल अलग हो चुका है। अब मैं गैस को ऑफ कर देती हूँ। और इसे सर्व करने के लिए बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। हमारी जायकेदार अंडा भुर्जी बनकर तैयार है सर्व करने के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।